हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शुभम और आज फिर मैं आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर आ गया हूँ। तो ये वीडियो काफ़ी छोटी होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस मोटर इसकी जो स्कूटर है, ये जो स्कूटर है, इसकी आवाज़ कैसी आती है मोटर में से। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं और मैं ड्राइविंग करता हूँ और बताता हूँ कि इसकी स्कूटर में आवाज़ कैसी आती है। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें। तो आपने फाइनली सुन ली होगी कि इसकी मोटर की आवाज़ कैसी है। ये जो स्कूटर है, इसकी मोटर की आवाज़ बिल्कुल एथर जैसी है।